हमारे नीतीश भाई। इससे काट दो इसे। चल ऐसे नहीं, तेजी से काट दो बस। काट दो काट दो। अनबॉक्सिंग नोच दो। अच्छा उठा के ये रहा हमारा बिल, इसे उठा के फेंक दो बगल में और ये आएगा सामने। करते क्या था भैया, खोलिए जरा। हम बोलते हैं ना। हेलो, मैं घर पे अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। ये था हमारा बोट का फ़ोन, अरे आजा, मैं हेडफोन्स। अभी जाना है क्या कहीं? हैं? वही लेने जाना है। इसे ये यहाँ पे रखेंगे अच्छा हम, आजा आजा, ये देखेंगे 12 ये 1 बजे रहा। तक और क्या क्या है इसमें। हैं? ये आता है हमारा एक पर्ची। वायर, एक चार्ज करने की है और एक नॉर्मल वायर है। मतलब ये कि देखिए। वायर वाली है। और ये आते हैं एक कुछ। ये राशन कार्ड। हेलो, ये नहीं जो हमारे बाहर किसी काम का टीवी नहीं लगा है, दे इसको भी बगल में फेंकेंगे, इसको भी। और ये रहे हमारे काम के पर्चे। तो अभी चल, अभी आ हेडफोन, सकते। पैसे ले, एक्स्ट्रा द पैसे बिल। लेके आएगा। हाँ कितने का है ये? हाँ यार, 10 10 रुपये। टोटल देख सकते हैं आप यहाँ पे। एक देखो पहन के दिखा इसे, पहन अरे देख नहीं, तो कैसा है, देखे तो कैसा लग रहा है नीतीश पे। हाँ ऐसे ऐसे। ये इसे छोटा तो आगे। नहीं हो गया क्या? छोटा कहाँ से हो, छोटा है क्या? पता नहीं ब्रो, ये मेरे सर पे फिट ही नहीं हो रहा है। क्या बात कर रहा है। चलो बस इतना ही था, चलते हैं, टाटा बाय बाय। बाय गया। गया।